आपको मैम ने एनिमल्स के बारे में बताया था। और अब हम आए हैं बाहर एनिमल वॉक करने के लिए कि एनिमल्स कैसे चलते हैं। तो अभी हम बन जाएंगे रैबिट। कैसे बनेंगे? रैबिट बन जाओ। और रैबिट कैसे चलता है? हॉप करके, हॉप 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 हॉप। वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ओके, अब आप यहाँ से ऐसे टर्न हो जाओ, ऐसे टर्न हो जाओ इधर। ओके, आपको मैम ने दिखाया था कैंगरू। कैंगरू वाइल्ड एनिमल, वो कैसे चलता है? कैंगरू बन जाओ पहले, कैंगरू बन जाओ सभी, कैंगरू बन जाओ। और कैंगरू में क्या चलता है? हॉप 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 हॉप, करते जाओ करते जाओ करते जाओ। वेरी गुड। ओके, कम है। ओके, अब हम बनेंगे टॉर्टोइस। टॉर्टोइस क्या करता है? वो बहुत धीरे धीरे चलता है। टॉर्टोइस बन जाओ। अब हमको धीरे धीरे चलना है, धीरे धीरे। टॉर्टोइस कैसे चलता है? स्लो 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 स्लो। अब आपको स्लो स्लो आना है, स्लो स्लो आओ टॉर्टोइस की तरह। वेरी गुड, क्लैप फॉर योरसेल्फ।